जय बजरंगबली। देखिए इनकी पुरानी से पुरानी खांसी इसी रेसिपी से जो हम लहसुन जलाए हैं उसको गाय के दूध में दिए हैं। आप ऐसे ही कड़ू के तेल का दीपक जला करके और उसमें जो है लहसुन भून करके उसको बारीक बना करके गाय के दूध में देना है। 100% खांसी के लिए, नज़ला के लिए आराम होगा। ये आजमाई हुई रेसिपी है।